भाई तैयार हो गया अपना पहाड़ी चिकन। ये देखो भाई लेग पीस, देखो लेग पीस। हे गाइस, वेलकम बैक टू बिज व्लॉग्स। तो कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज मेरे घर पे थोड़े गेस्ट आ रहे हैं, तो उनकी स्पेशल रिक्वेस्ट है, इन्हें चिकन खाने का काफ़ी मन है। तो आज उनके उनके लिए बनाने जा रहा हूँ पहाड़ी स्टाइल चिकन। तो आज आपको मिलने वाली है चिकन की रेसिपी, तो देखते रहिए बिज व्लॉग्स। तो गाइस हमने चिकन परचेज़ कर लिया है, तो चिकन अब परचेज़ हो चुका है। तो अब आपको दिखाते हैं कि कैसे बनती है इसकी रेसिपी, और उसके बाद ये भी दिखाते हैं कि कैसे मैरिनेट होगा और कैसे इसको पकाना है आपने। तो चलिए घर पे मिलकर अब इसकी रेसिपी बताता हूँ। 1 hour later. तो गाइस ये मेरा चिकन है और इसे मैं मैरिनेट कर चुका हूँ। इसे मैंने मैरिनेट सिर्फ 4 इंग्रेडिएंट से करा है। 1 चम्मच नमक ले लिया है मैंने, और 1 चम्मच मैंने देगी मिर्च ले लिया है, और आधा चम्मच मैंने हल्दी ले लिया है, और 2 टेबलस्पून मैंने दही लिया है इसे मैरिनेट करने के लिए। उसके बाद मिक्सअप करके मैंने इसे फ्रिज में लगभग 2 घंटे के लिए छोड़ दिया था। तो उसके बाद हमारा चिकन कुछ ऐसा दिख रहा है। और आपको भी यही सेम प्रोसेस करनी है। अगर आप पे 2 घंटे ना, तो आप 1 घंटे के लिए भी करें तो काफ़ी है, पर जितना ज़्यादा रखें हो सके 3-4 घंटे, वो आपके ऊपर है। आप जितने चाहें उतनी देर इसको रख सकते हैं मैरिनेशन के लिए। तो गाइज़ ये हमारे जो आइटम्स है रिक्वायर्ड है हमारी चिकन ग्रेवी के लिए। तो ये 2 मीडियम साइज़ के चॉप्ड अनियंस है, ये 2 से 3 हरी मिर्च है, ये 3 रेगुलर साइज़ के टमाटर है, और ये आपकी गार्लिक है फाइनली चॉप, ये जिंजर फाइनली चॉप, और ये जिंजर के थोड़े स्ट्रिंग्स हैं। तो जो ग्रेवी बनाने के लिए रिक्वायर्ड मसाले वो ये सब है। तो सबसे पहले जो हमारा सीक्रेट मसाला है वो है 1 चम्मच बेसन। उसमें आपका जाएगा थोड़ा सा नमक थोड़ा डालना, क्योंकि मैरिनेशन में भी नमक डाला है। 1 चम्मच जाएगी हमारी कश्मीरी लाल मिर्च, 1 चम्मच जाएगी हमारी देगी मिर्च, 1 चम्मच जाएगा हमारा गरम मसाला, और थोड़ा सा आधा 1/4 टीस्पून जाएगा हमारा हल्दी का। तो गाइस जो हमें गरम मसाले चाहिए बस थोड़े से ही हैं, नाम मात्र के। 2 सूखी लाल मिर्च है, आधा चम्मच जीरा है, 3 से 4 काली मिर्च है, और 2 हरी इलायची है। तो गाइस हमारा रिफाइंड ऑयल गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले मैं इसमें अपने गरम मसाले डाल देता हूँ जो मैंने आपको दिखाए थे। तो इन्हें थोड़ी हल्की फ्लेम में पकाएं ताकि मसाले आपके जले नहीं और इनकी खुशबू अच्छे से बाहर आ जाए। इन्हें थोड़ा पकने दीजिए। 15 से 20 सेकंड आपको लगभग इन्हें पकाना है। इनसे तेल में खुशबू आ जाएगी। तो अब जैसे देख चुके हैं हल्के फुल्के भुन चुके हैं। एक मिनट थोड़ा सा और कर लेते हैं, थोड़ा स्टर कर लीजिए। और जैसे ये रेडी हो गए तो इसमें आपको डालना है अपना अनियन। ये जो आवाज़ है ना, इसे सुनकर ही मज़ा आ जाता है। अनियन के साथ साथ आप अपनी हरी मिर्च भी डाल दीजिए, ये अनियन के साथ ही जाएगी। और इसे स्टर कर लीजिए। अब इसे आपको तब तक चलाना है जब तक कि ब्राउन नहीं हो जाता है। मैं आपको अपना ये गार्लिक और जिंजर दोनों डाल देना है। इसको आपको बहुत अच्छे से भूनना है जब तक इनका कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। तो ऐसे आपको स्टर करते रहना है। 2000 years later. तो गाइस हमारे जो प्याज थे वो ब्राउन हो चुके थे, तो उसमें हमने अब टमाटर डाल दिया, और फ्लेम अब हम हाई पे कर देंगे। Few moments later. तो गाइस आप देख सकते हैं ना, जैसे इस टमाटर ने अब तेल छोड़ चुका है, तो इसका ये मतलब है ये टमाटर और मसाला पक चुका है। तो अब इसमें हम डाल देंगे हमारे जो सूखे गरम मसाले थे वो जाएंगे अब इसमें। तो गाइस देखो ऑयल ने पूरा मसाला छोड़ दिया है। तो ये मतलब इसमें सही टाइम है, परफेक्ट टाइम है। इसमें अब हम चिकन ऐड करेंगे अपना। तो 750 ग्राम्स ऑफ चिकन है ये। तब ये पूरा अपना कढ़ाई में जाएगा। अब इसे हमें लगभग हमें इसे 20 मिनट तक इसमें भूनना है, 20 मिनट। तो गाइस अब इसे हमें फुल फ्लेम पे भून रहे हैं। हमारा चिकन फुल फ्लेम पे बॉईल हो रहा है। तो गाइस ये पूरा पानी छोड़ चुका है, काफ़ी देर से पक रहा है। तो अब इसमें मुझे ग्रेवी गाढ़ी लग रही है और इसे हमें थोड़ा और पकाना भी है। तो उसके लिए इसमें उसकी मदद लेने के लिए हम पानी की मदद लेंगे इसे पकाने के लिए। तो इसमें लगभग मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया, आधा ग्लास के आसपास। तो अब इसे पकाना है हमें ढक कर।
10 से 15 मिनट के लिए। Meanwhile, तो भाई देखो चिकन तैयार हो गया। ये देखो भाई लेग पीस, भाई लेग पीस देखो। तो भाई तैयार हो गया अपना पहाड़ी चिकन। ये देखो भाई लेग पीस देखो, लेग पीस। Black Midnight. तो भाई बनके तैयार हो गया अपना पहाड़ी स्टाइल मुर्गा। तो ये देखो पहली बाइट है रोटी के साथ, क्या ग्रेवी है, मजा आ गया। और ये भाई हमारा लेग पीस। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।